गुनागार बंदा होगा फरिश्ते उसको जहन्नम की तरफ ले जा रहे होंगे वो बंदा जहन्नम की तरफ जा रहा है रो रहा है गिड़गिड़ा रहा है फिर अचानक से जो उसका जो ना आर्डर बदल जाएगा अब फरिश्ते जहन्नम के बजाय उसको जन्नत में ले जा रहे हैं पहले जहन्नम फिर अब जन्नत बंदा बड़ा परेशान होगा और फरिश्तों से पूछेगा भाई कि भाई किधर ले जा रहे हो मेरे तो नामा या माल को जब खोला गया तो एक भी नेक अमल नहीं था तो मैं तो जन्नत में जाने का हक़दार ही नहीं हूँ जन्नत क्यों लेकर जा रहे हो फिर वो कहेंगे जनाब हम तो आर्डर के मोहताज हैं हम तो आर्डर के मोहताज हैं जिधर से आर्डर आएगा हम उधर चले जाएंगे जहन्नम का था जहन्नम ले जा रहे थे जन्नत का हुआ तो जन्नत में ले जा रहे हैं तो ऐसा कर तो कि तू आलमीन की बारगाह में रुजू कर वहाँ से पूछ कि ये आर्डर क्यों बदला है फिर वो अर्ज करेगा कि बारी तालाब मेरे तो नामायामाल में कोई नेकी नहीं थी मैंने तो कोई नमाज ही नहीं पढ़ी मैंने तो कभी मस्जिद का मुंह ही नहीं देखा मैंने कभी दाढ़ी नहीं रखी मैंने तो कोई गुनाह दुनिया का ऐसा है ही नहीं जो ना किया हो मैं तो बड़ा गुनाहगार हूँ तो फिर ये जहन्नम जाते जाते जन्नत का आर्डर क्यों फिर आवाज़ आएगी क्या मेरे बंदे तुमने नहीं सुना था दुनिया में रहते हुए कि रब जो है सत्तर माओ से बढ़ कर प्यार करता है तुझे नहीं पता तो एक दिन रात को सोया हुआ था तूने जब करवट बदली तेरे मुंह से ना ऐसे ना चाहते हुए भी अल्लाह आवाज बुलंद हुई थी तूने एक दफ़ा नाम लिया था मेरा हमने वो तेरा नाम लेना पसंद कर लिया हमें वो तेरी आवाज़ इतना पसंद आई कि हमने तेरे सारे गुनाह माफ़ कर दिए तुझे जन्नत का रास्ता दे दिया जा जन्नत चला जा और यार वो ना चाहते हुए अल्लाह का नाम ले रहा और जन्नत मिल रही है अगर हम बैठे जनाब वजू करके तस्वीर पकड़ के जनाब मस्जिदों में बैठ जाए मुसल्ह बिछा कर और अल्लाह अल्लाह के रट लगा के बैठ जाए तो फिर क्या बात है हमारी बात नहीं बनेगी छोड़ दो यार सारी बातें ख़त्म कर दो यार जो हो गया सो हो गया बस करो यार आप बाज आ जाओ यार अल्लाह अल्लाह करो अल्लाह के रसूल को राज़ी करो और अपना होलिया दुरुस्त करो यार ये हमारी ज़िंदगी नहीं है जो हम जी रहे हैं ये नहीं है हमारी ज़िंदगी हमारी ज़िंदगी जो थी हम उसको भोले बैठे हैं बस मैं आखिरी बात ये बस ये कहने लगूँ कि ये बस मेरा पैगाम था कि बस मैं करवाया ना तो मे वाले को भी राजी करें ठीक है ना मिलाद तो करवाया है कि हम मिलाद वाले को राज़ी करेंगे मिलाद वाला राज़ी होगा कि जब उसके तोहफे का ख्याल रखा जाएगा जो में राज में मिला था नमाज नहीं पढ़ते हम यार नमाज के आदि बन जाओ यार पाँच वक़्त के नमाजी बन जाओ अल्लाह अल्लाह करो छोड़ो यार गुनाह जितना हो गए सो हो गए अपना यार मामला दुरुस्त कर लो यार अपने रब को राजी करो आज हमारे पास वक़्त है आज हम अपने गुनाहों को ख़त्म करवाना चाहें ना हम करवा सकते हैं जैसे मोबाइल में एक ऑप्शन होता है ना कि मैसेज डिलीट करने का आज हमारे पास वक्त है हम गुनाहों को ख़त्म करवा सकते हैं कल हमारे पास नहीं होगा कल ये ऑप्शन भी ख़त्म हो जाएगा आज वक्त है ना अपने रब को राजी कर लो यार अपने मामला दुरुस्त कर लो गुनाहों से माफ़ी मांग लो यार बहुत हो गया है जिस रब ने जिंदगी दी है ना जिसने हमें यहाँ से वापस बुलाना है उससे डरो दुनिया वाले से नहीं डरो अल्लाह जी खाल मोता वलहात वकुम अय्युकुम अहसन ये हमारी ज़िंदगी है यार ये इम्तहान का है इधर रहने की ना सोचो यार आगे जाने की सोचो आगे की